गुड मॉर्निंग गाइस। वाह ये देखो, ये लोडर ट्रॉली है। वाह ये देखो, पिंक एंड ग्रीन कॉम्बिनेशन। और ये देखो साथ में ट्रैक्टर भी है। वाह ये देखो, ये इसको हम मिट्टी बार देंगे। ये देखो वाह जेसीबी, इसका हम इसमें भी हम खुदाई करेंगे। और ये देखो खेत राइडर, वाह इसका भी हम हैंड ड्राइव करेंगे। और ये क्या है, वाह हेलीकॉप्टर, तो इसको भी हम चलाएंगे। और ये देखो ओ घोड़ा गाड़ी, इसको भी दौड़ाएंगे। और ये देखो ऑटो रिक्शा, ये पुलिस का रिक्शा है, तो इसको भी हम चलाएंगे। और ये देखो साथ में गुड़िया भी है, इसका भी हम बाइक चलाएंगे। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलो यहाँ से स्टार्ट करते हैं डंपर से। तो चलो डंपर। तो चलो जेसीबी खुदाई करेंगे। तो चलो इसका हैंड ड्राइव करते हैं पहले। चलो जेसीबी, आओ यहाँ पे आ जाओ। चलो आओ। तो देखो हमारा केट राइडर रेडी खड़ा है। तो चलो इसको भी हम चलाएंगे। वाह चलो। तो चलो यहाँ पे रुक जाओ जेसीबी के साथ। और ये देखो वाइट एंड ब्लू कॉम्बिनेशन हेलीकॉप्टर। तो चलो हम इसका भी हैंड ड्राइव करेंगे। तो चलो और देखो, तो चलो हेलीकॉप्टर को यहाँ पे रोक देते हैं। वाह ये देखो, और ये है हमारा घोड़ा गाड़ी। वाह देखो, वाइट एंड ग्रीन एंड ऑरेंज कॉम्बिनेशन। वाह इसको हम चलाएंगे। तो चलो घोड़ा गाड़ी। तो चलो इसको भी यहाँ पे रोक देते हैं। और ये देखो हमारा ऑटो रिक्शा, इसका भी हम हैंड ड्राइव करेंगे। तो चलो रिक्शा, वाह रिक्शा को भी हम यहाँ पे रोक देते हैं। तो चलो ओ हमारा गुड़िया, तो चलो इसका भी हम हैंड ड्राइव करेंगे। वाह देखो, चलो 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 चलो। और आगे देखो, एक्सीडेंट ना करो। चलो चलो चलो। ओहो वाह ये देखो, चलो ओ ओ इसको भी यहाँ पे रोक देते हैं। तो वाह देखो हमारे टॉय सब का हैंड ड्राइव हो गया। वाह ये देखो, चलो